वेलकम टू आवर चैनल माय ब्यूटीफुल भारत। दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल माय ब्यूटीफुल भारत पे। हमेशा की तरह आज हम आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए और अपने जीवन को, अपने स्वास्थ्य को स्वस्थ रखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज की जानकारी। हिचकी रोकने के लिए घरेलू उपाय, रिलीव हिकअप्स फास्ट इन हिंदी। तो ये एक बहुत ही साधारण सी तकलीफ है, पर कभी कभी ये तकलीफ कई लोगों के लिए जानलेवा भी साबित हुई है और इसकी वजह से कभी-कभी लोगों को श्वास लेने में भी तकलीफ हो जाती है। बहुत अजीब-सा उनको महसूस होता है कभी-कभी। तो इसलिए इसको रोकने के लिए हम आपके लिए बहुत ही साधारण से उपाय लेकर आए हैं, जो कि हमें पूरा विश्वास है कि आप लोगों को मदद करेगी इस तकलीफ से छुटकारा पाने में। और हमेशा की तरह मैं आपसे, अगर आप लोग हमारे चैनल को इस वक्त देख रहे हैं तो आपने जरूर सब्सक्राइब बटन क्लिक किया होगा। अगर नहीं क्लिक किया है तो प्लीज उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा अधिकांश लोगों को इसका फायदा मिल सके और वो अपनी जिंदगी को, अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं क्या है वो उपाय जिससे कि आपको हिचकी से राहत मिल सकती है। तो सबसे पहले आप अपने चैनल पर, हमारे चैनल पर देख रहे होंगे कि हींग और गुड़, ये एक औषधि वस्तुएं हैं जो हमारे घरों में, हमारे किचन में आसानी से, सभी किचन में मिल जाएगी आपको। तो इन दो चीजों का प्रयोग आपको करना है। पहला उपाय यही है। तो उसमें आपको क्या करना है, गुड़ गुड़ को थोड़ा सा हल्का गर्म कर लें, सेक लें उसको, और उसमें थोड़ा सा हींग का जो पाउडर होता है वो मिलाकर उसको, जिस व्यक्ति को, जिस भी पीड़ित व्यक्ति को तकलीफ हो रही हो हिचकी की, उसके उसको कहें कि थोड़ा सा गुड़ हींग लगा हुआ उसको अपने जीभ के नीचे रख ले। तो और धीरे धीरे उसको चूसे, तो आप देखेंगे थोड़ी देर में उसको हिचकी से राहत मिल जाएगी। ये तो था पहला उपाय। अब चलिए देखते हैं एक और साधारण सा दूसरा उपाय, नींबू और सेंधा नमक। हाँ जी दोस्तों, नींबू, और यहाँ मैं कहना चाहूंगा सेंधा नमक, ना कि साधारण जो सी सॉल्ट या जो आम सभी घरों पे मिलता है समुद्री नमक, वो नहीं। उसके जगह पे आपको प्रयोग में लाना है सेंधा नमक। तो क्या करना है इस उपाय में आपको, कि थोड़ा सा नींबू लें और उसके ऊपर थोड़ा सा सेंधा नमक लगाकर उसको चाटें। जो भी, जिस भी व्यक्ति को, जिस भी पीड़ित को ये तकलीफ हो रही हो, जिसमें उसको हिचकी आ रही हो लगातार और रुकने का नाम नहीं ले रहे हो, तो उसके लिए भी ये एक और साधारण सा उपाय आपको बहुत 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 फायदा करेगा, कारगर साबित होगा आपकी हिचकी को तुरंत रोकने में। आशा है दोस्तों आपको हमारे दिए गए उपाय जरूर अच्छे लगे होंगे। तो एज यूजुअल मैं आपसे कहना चाहूंगा, हमारे इस चैनल को और इस वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। और हमेशा की तरह आपके कमेंट्स और सजेशंस, दे आर मोस्ट वेलकम। हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं और कोशिश करते हैं कि आपके कमेंट्स और सजेशंस को उपयोग में लाकर अपने चैनल को, आपके अपने चैनल को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करें। जय हिंद, जय भारत।